प्रियंका जी कैसे हो जी आप? आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। बर्बाद कर देती है मोहब्बत प्रियंका जी कि बर्बाद कर देती है मोहब्बत हर मोहब्बत करने वाले को, कि हर मोहब्बत करने वाले को, क्योंकि इश्क हार नहीं मानता, वह दिल बात नहीं मानता, दिल बात नहीं मानता। आई मिस यू प्रियंका जी, आई लव यू जी, आई लव यू।